वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल दोस्तों। तो आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ जिससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है। इसके ज़रिए आप अपने पैसे की बचत तो करेंगे ही, साथ ही साथ समय की भी बचत करेंगे और ढेरों सारे फ़ायदे आपको इस चीज़ से मिलेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बता देते हैं ये इस तरीके से जब आप चम्मच का इस्तेमाल करेंगे तो आपको क्या फ़ायदा होने वाला है, वो हम आज इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको खांसी की शिकायत रहती है, पुरानी खांसी है, कई दिनों से खांसी है जो जा नहीं रही है, उसके लिए आपको क्या करना है, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का ले लेना है। इस अदरक से क्या होगा, जो भी इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं ना, वो आपके चेस्ट कंजेक्शन को दूर करेंगी और सूजन को भी दूर करेंगी। गले में जो भी सूजन रहती है, खांस के मतलब सूजन आ जाती है, तो उसमें भी आराम मिलेगा और आपकी जो सांस की जो नलियाँ होती हैं ना, उसको भी एकदम स्मूथ कर देंगी। तो ये काफ़ी लाभदायक है जब हम खांसी में अदरक का इस्तेमाल करते हैं। तो और हम इसमें डालने वाले हैं 2 इलायची फ्रेंड्स। इसका इस्तेमाल जब हम खांसी जुकाम में करते हैं ना फ्रेंड्स, तो ये क्या करती है, सीने में जो भी बलगम जमा होती है उसे ये पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है। जिससे क्या होता है, खांसी जुकाम में जो भी साइनोसाइटिस जैसी बीमारियां हैं उनको एकदम स्मूथ कर देती है और बहुत ही ज़्यादा आराम देती है। तो फ्रेंड्स, इन दोनों का इस्तेमाल करने से हमें खांसी जुकाम में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। तो इनका अच्छे से कूट करके रस निकाल देना है। तो दोनों चीज़ों को जब हम मिक्स करेंगे तो एक दूसरे का स्वाद दोनों में आएगा। और देखिए, अच्छे से कूट जाने के बाद अब हम क्या करेंगे, एक हम साफ़ कपड़ा लेंगे, तो उसमें इस अदरक और इलायची के पेस्ट को डाल लेंगे और इसका अच्छे से निचोड़ करके रस निकाल लेंगे। तो ये रस इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है, अगर आप थोड़ा सा गुड़ डालकर इसको उंगली की सहायता से चाटेंगे तो आपकी जो खांसी है वो कुछ ही मिनटों में बंद हो जाएगी। कितनी भी बुरी तरीके से खांसी आ रही हो तो उसमें काफ़ी आराम मिल जाता है, बहुत ही जल्दी मिलता है। और एक तरीका फ्रेंड्स ये है, आपको चम्मच को गैस पे रखना है, उसमें डालना है शहद। तो ये आपको आराम से कहीं भी किराना स्टोर पे मिल जाएगा। तो करीबन आपको 1 चम्मच शहद ले लेना है। इसमें आपने जो रस तैयार किया है ना इलायची और अदरक का, उसी रस को गर्म करने के दौरान डाल देना है। बस एक उबाल आने तक फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं उबालना है, एक उबाल आने तक हम इसको गरम कर लेंगे और इससे ये दोनों चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएंगी। और उसके बाद आपको पता ही होगा, शहद में एंटीऑक्सीडेंट जैसी गुण होते हैं जो फेफड़े संबंधित और हृदय संबंधित रोगों को ख़त्म करने में मदद करते हैं और हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को भी ये मजबूत करती है। तो इसलिए हम शहद का यूज़ करेंगे। और तो आपको पता ही होगा, इस तरीके से बनाई हुई जो चीज़ें हैं वो कभी नुकसान नहीं करती हैं। तो आप अपने बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी इस तरीके से बना करके खिला सकते हैं। और सिरप जो हुए वो ज़्यादा टाइम तक यूज़ करने के बाद काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं, तो उनका यूज़ कम से कम करना चाहिए खांसी जुकाम के दौरान। तो हम अपने बच्चों को कुछ इस तरीके से उंगलियों की सहायता से चाट कर जब हम खाएंगे ना, तो हमारा जो गला है वो इससे खुलने लगेगा और खांसी में भी बहुत जल्दी आराम मिलेगा और बच्चे भी बहुत शौक से खाते हैं मीठे की वजह से। मानिएगा फ्रेंड्स, ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा असरदार है। आप एक बार ट्राई करके कमेंट जरूर करिएगा। थैंक यू।